अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद मनान इशफाक, लाइफ यू फार्मेसी, अड्डा थाना अहमद यार। आज मैं दो सिरप का जो है वो रिव्यू करूंगा कि बलगमी खांसी के लिए जो है बेस्ट सिरप कौन सा है। मेरे पास एक है हर्ड्रलिन, आपने शायद ये इस्तेमाल भी किया होगा, और एक है मेरे पास कम्बिनल ई। ठीक है, तो इनमें से बेस्ट कौन सा है? दोनों ही बलगमी खांसी के लिए बेहतरीन है, लेकिन इनमें फ़र्क क्या है? फ़र्क इसमें कीमत का है। हाइड्रालिन जिसको आपने इस्तेमाल भी किया होगा, इसकी कीमत है 149 रुपीज़, और जो कम्बिनल ई है इसकी कीमत है 130 रुपीज़। अब वो फ़र्क है सिर्फ कीमत का है, रिजल्ट दोनों के सेम है। अब आपने जो है वो डिसाइड करना है कि आप कौन सा इस्तेमाल करते हैं बलगमी खांसी के लिए। अगर मजीद इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप लाइफ यू फार्मेसी, अड्डा थाना अहमद यार पर विजिट कर सकते हैं। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।